पंजाब सहित उत्तर भारत के कई हिस्सों में भारी बारिश। कल रात से पंजाब, हरियाणा, दिल्ली समेत उत्तर भारत के कई हिस्सों में भारी बारिश पड़ रही है। तापमान का स्तर नीचे होने से लोगों को बढ़ रही गर्मी से राहत मिली है और किसानों के चेहरे भी खिल गए हैं।